नमस्ते। मैं डॉक्टर कंचन गुप्ता आज आपको श्री बटुक भैरव जी के कवच का पाठ करके सुनाऊंगी। ये कवच क्या है? जब हम ईश्वर का नाम लेते हैं तो हमारे चारों ओर एक ऐसा घेरा बन जाता है जो वज्र के समान, एक किले के समान, दुर्ग के समान हमारे शरीर, आत्मा, मन और मस्तिष्क की रक्षा करता है। हम कवच का पाठ करके इस संसार में सुरक्षित हो जाते हैं। हम अभय हो जाते हैं। कोई भी बुरी शक्ति, जैसे बुरी दृष्टि, हमारे शत्रुओं की दृष्टि, राक्षस, ब्रह्म राक्षस, डाकिनी, शाकिनी, योगिनी, राक्षसी शक्तियाँ, भूत प्रेत पिशाच हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये कवच हमारे जीवन का वह सुरक्षा घेरा है जिसे कोई भी बुरी शक्ति भेद नहीं सकती। ये कवच भी शब्दों का संयोग है। ये शब्द ही ब्रह्म होते हैं। किसी को हम इन्हीं शब्दों से प्रताड़ित करते हैं, गाली देते हैं और इन्हीं शब्दों के प्रयोग से हम मंत्र बनाते हैं, मंत्र रचते हैं और ब्रह्मांड की सकारात्मक या नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। आपको सुनकर हैरानी होगी कि इस्लाम में भी इस तरह के कवच हैं, लेकिन इस्लाम धर्म या ईसाई धर्म के अनुयायी भी इस सत्य को नहीं जानते। हर एक देवता के अनंत रूप हैं, अनंत शक्तियाँ हैं। तो जब हम स्वयं को कवच से आच्छादित करते हैं, ढकते हैं, तो हम उस देवता के विभिन्न रूपों का स्मरण करते हैं। हर रूप हमारे शरीर के प्रत्येक अंग की रक्षा करने वाला है। तो आज हम बटुक भैरव जी से प्रार्थना करेंगे। वे बटुक भैरव बहुत सुंदर हैं, एक बच्चे हैं। उनके विशाल सुंदर कमल के पत्तों जैसे नेत्र हैं। उन्होंने अपने शरीर पर भस्म लगाई है। वे सभी सिद्धियों के मालिक हैं। भैरव हमारे शीश की सर की रक्षा करते हैं। उनके 3 नेत्र हैं जो हमारे नेत्रों की रक्षा करते हैं। हमारे सुनने की शक्ति को बटुक भैरव नीलकंठ के रूप में रक्षित करते हैं। वे बटुक भैरव जो शिव का ही रूप हैं और समुद्र मंथन में निकले विष का पान करके जिनका गला नीला पड़ गया था, हमारे नासिका की रक्षा भग कन्या बटुक करते हैं। हमारे ओष्ठों, अधरों की रक्षा तीनों लोकों के मालिक त्रिपुर धाती करते हैं। हमारी जिह्वा की रक्षा कपाल धृक अर्थात जिनके गले में मुंडों की माला है और हाथ में कपाल है, वे बटुक भैरव करते हैं। कपाली के रूप में जो शमशानवासी हैं, वे हमारी ग्रीवा गर्दन के रक्षक हैं। हमारे कंधों की रक्षा गजांतक के रूप में भगवान शिव करते हैं। हमारे भुजाओं की रक्षा अविवाहित छोटी आयु के कुमार के रूप में करते हैं। भैरव ही क्षेत्रपाल हैं, ग्राम देवता हैं जो पूरे क्षेत्र के रक्षक हैं। वे हमारे हृदय के मालिक हैं। हमारे हृदय को पुष्ट करते हैं जो दीर्घायु तक सदा धड़कता है। अभी के रूप में अर्थात जिनमें सौंदर्य है, जो अभिसार से पूर्ण है,
वे बटुक भैरव हमारे स्तनों की रक्षा करते हैं, हमारे वक्ष छाती की रक्षा शिव बटुक माहेश्वर के रूप में करते हैं, हमारी कोख कुक्षी की रक्षा शिव समहर्ता के रूप में करते हैं, जो बुराई के विनाशक हैं, हमारी नाभि की रक्षा शिव के पुत्र स्कंद अर्थात मुरुगन अर्थात कार्तिक भगवान के प्रिय बटुक भैरव करते हैं। स्कंद यानी मुरुगन कार्तिक भगवान को बटुक भैरव का रूप बहुत प्रिय लगता है। यही शिव बटुक ही तो भूतनाथ हैं, जो भूत प्रेतों के मालिक हैं। भूत प्रेत भैरव के मित्र हैं और भैरव की कृपा से वे भूत प्रेत हमें कभी कष्ट नहीं देते। हमारे गुप्त अंगों की रक्षा लंबी लंबी जटा धारी जटाधर करते हैं। बटुक भैरव के केश बहुत बड़े हैं। वे जब केश उड़ते हैं तो आकाश को भेद देते हैं, इसलिए उन्हें व्योमकेश भी कहते हैं। हमारे उरु जंघाओं की रक्षा वृषारूढ़ा अर्थात बैल पर सवार भैरव करते हैं। भूत भावन बटुक हमारे घुटनों की रक्षा करते हैं और जो भैरव शमशान में वास करते हैं वे हमारे संपूर्ण शरीर के रक्षक हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरी प्रस्तुति हृदयग्राही लगती होगी। ईश्वर का नाम भजन सुनने के लिए आप सबका धन्यवाद। धन्यवाद।